हेलो एवरीवन, माय नेम इज रविंद्र। वेलकम टू जीएससी यूट्यूब चैनल। आज हम करने वाले हैं एसआईसीए इंजन के आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन रिलेटेड टू योर एग्जामिनेशन। क्या है? एसआई एंड सीआई कंबशन से रिलेटेड बात करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे जो आपके पास प्रॉब्लम आया है एसआई इंजन, यानी हमने पढ़ा रखा है बच्चों, क्या है आपके पास इफेक्ट होता है, नॉकिंग क्या होता है, सुपर चार्जिंग क्या होता है, ये सब चीज़ों पर लेकर क्वेश्चन है। और 2 स्ट्रोक 4 स्ट्रोक में जो भी आपके पास वेरिएबल चीज़ें आती हैं और आपके पास एयर फ्यूल रेशियो और जितने भी कार्बोरेशन वगैरह से जब भी प्रॉब्लम बने हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और चांसेस है कि आपके पास ये रिपीट होने का, तो वहां से देखेंगे क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। आपके पास बिल्कुल फ्री हो जाइए और जो भी क्वेश्चन आए बच्चों स्क्रीन को पॉज करिएगा, आंसर टिक करिए, उसके बाद हमारे आंसर से मैच करिएगा। चलिए आगे स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास ये है, फॉर सेम पावर एंड सेम स्पीड द फ्लाई व्हील ऑफ 4 स्ट्रोक इंजन एज कंपेयर टू 2 स्ट्रोक इंजन विल बी। तो इन्होंने बोला फॉर सेम पावर, यानी कि पावर भी सेम है, स्पीड भी सेम है, तो फ्लाई व्हील क्या होगा 4 स्ट्रोक इंजन की कंपेयर टू 2 स्ट्रोक। तो हमेशा बच्चों याद रखना 4 स्ट्रोक की बात करें और 2 स्ट्रोक की बात करें, इसमें फ्लाई व्हील की साइज ज़्यादा होती है, फ्लाई व्हील की, और कंपेयर किससे होती है? ज़्यादा होती है 2 स्ट्रोक से। ठीक है, तो साइज ऑफ फ्लाई व्हील की बात कर रहे हैं, तो साइज ऑफ फ्लाई व्हील इज मोर देन दैट ऑफ द साइज ऑफ फ्लाई व्हील इन 2 स्ट्रोक। यानी यहां से कौन सा हो जाएगा? साइज ऑफ फ्लाई व्हील क्या होगा? क्या हो जाएगा? बिगर होगा। 4 स्ट्रोक में हो जाएगा बिगर। बोलो क्या हो जाएगा? बिगर। ये तो प्रॉब्लम होगी बच्चों 4 स्ट्रोक 2 स्ट्रोक की। अगर आपसे सीआई और एसआई का पूछ लिया तो सीआई इंजन और एसआई इंजन में, सीआई इंजन में इसमें जो साइज होता है ज्यादा होता है फ्लाई व्हील की। ठीक है, इसमें जो ज्यादा फ्लाई व्हील की ज्यादा होती है कंपेयर टू इसमें। तो सीआई इंजन आपसे पूछे सीआई इंजन बताओ मैं किसमें हो एसआई में, तो फ्लाई व्हील सीआई इंजन में ज्यादा होता है, तो बिगर ऑप्शन। बोलो कंप्लीट। आइए, स्क्वेंजिंग एयर इन डीजल इंजन। डीजल इंजन की बात करेंगे तो उसमें स्क्वेंजिंग प्रोसेस होता है। स्क्वेंजिंग प्रोसेस जब आपके पास अनबर्न गैसेस फ्यूल होकर बाहर चली जाती हैं, तो न्यू गैसेस यानी एयर मिक्सचर आपके पास न्यू फ्रेश एयर गैसेस आती हैं, तो क्या होता है? एयर यूज फॉर कंबशन सेट अंडर प्रेशर। तो गलत बच्चों, ये नहीं हो सकता है। फोर्स एयर फॉर कूलिंग सिलेंडर, ये भी नहीं हो सकता है। बर्न्ट एयर कंटेनिंग प्रोडक्ट ऑफ कंबशन, ये भी नहीं हो सकता है। एयर यूज फॉर फोर्सिंग बर्न्ट गैसेस आउट ऑफ इंजन सिलेंडर ड्यूरिंग एग्जॉस्ट। बिल्कुल सही है। जो गैसेस जो सिलेंडर में बर्न हो गई है उसे एग्जॉस्ट कर देगा और न्यू फ्रेश एयर क्या करेगा? उसके अंदर सिलेंडर मिलाएगा। प्रोसेस को बोलते हैं। ये ऑप्शन क्या हो जाएगा? आइए, द मोस्ट परफेक्ट मेथड फॉर स्क्वेंजिंग। कौन सा ऐसा है, क्या मेथड है स्क्वेंजिंग का? एक स्क्वेंजिंग में मेथड आता है बच्चों यूनिफ्लो स्क्वेंजिंग। कौन सा होता है? यूनिफ्लो। ये बेस्ट मेथड है तो सभी प्रोसेस, पर बेस्ट ये है आपके पास यूनिफ्लो। तो याद रखना बेस्ट मेथड यूनिफ्लो से आपके पास स्क्वेंजिंग होता है। बेटर आपके पास क्या होता है? एयर फ्यूल आपके पास क्या होता है, यानी कि जो एयर आपके पास फ्रेश एयर वो जल्दी क्या होता है? बहुत ही अच्छे से आता है यूनिफ्लो में, यानी एक डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है। तो पेट्रोल इंजन आर नॉट सुटेबल फॉर पार्ट लोड ऑपरेशन। जो पेट्रोल इंजन होता है वो नॉट सुटेबल होता है पार्ट लोड इंजन। क्यों? बिकॉज मैकेनिकल एफिशिएंसी इज ड्यू टू इंक्रीजिंग थर्मल लॉसेस एंड इंक्रीज थ्रोटलिंग। बिल्कुल सही है आप पर। पार्ट लोड में अगर पेट्रोल इंजन का नहीं होता है, क्योंकि इसकी मैकेनिकल एफिशिएंसी होती है वो डिक्रीज कर जाती है, बेकार हो जाती है, पुअर हो जाती है। इंटरनल लॉसेस एट क्यों होती है? मेजरिंग द इंटरनल लॉसेस ऑफ इंक्रीज थ्रोटलिंग। ठीक है, तो ये ऑप्शन क्या हो? करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। तो यहां से आ गया आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आइए नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट करते हैं, इंजन नॉक कैन बी मेजर्ड बाय यूजिंग। इंजन नॉक कैन बी, भाई इंजन की नॉकिंग कैसे मेजर की जाती है? कंबशन प्रेशर सेंसर द्वारा, या मैकेनिकल वाइब्रेटर सेंसर द्वारा, या आयरन करंट मेजर द्वारा। तो देखिए इसमें तीनों है, तीनों आपके पास ऐसा जो सेंसर है यहाँ पर, तीनों से ही क्या करते हैं? इंजन नॉक कैन बी मेजर होता है। तो ऑप्शन ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा। ठीक है, डी ऑप्शन। सभी याद रखना, तीनों याद रखना, कभी कभी ऑप्शन दे देगा। कंबशन प्रेशर सेंसर, मैकेनिकल वाइब्रेशन सेंसर एंड आयरन करंट मेजरमेंट, ये हो जाएगा करेक्ट। आगे चलिए, द टू स्ट्रोक साइकिल इंजन हैज, टू स्ट्रोक साइकिल इंजन हैज 1 सक्शन वाल्व एंड 1 एग्जॉस्ट वाल्व। भाई टू स्ट्रोक में क्या वाल्व होते हैं क्या? टू स्ट्रोक में कोई वाल्व होता है? नहीं, पोर्ट होता है। क्या होता है? पोर्ट होता है। वाल्व खत्म हो गया, ये वाल्व है, ये वाल्व खत्म हो गया। ओनली पोर्ट्स कवर्ड एंड यूनी कवर्ड बाय पिस्टन
टू इफेक्ट चार्जिंग एंड एग्जॉस्ट ओनली पोर्ट, ये सी ऑप्शन हो जाएगा। याद रखना टू स्ट्रोक में हमेशा क्या होता है, पोर्ट होगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट प्रमोट द नॉकिंग इन एसआई इंजन। एसआई इंजन में कौन सा जो है जो प्रॉफिट नहीं कर रहा है, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? द फॉलोइंग विल नॉट प्रमोट एसआई इंजन, क्या लो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर होगा ऑफ फ्यूल, लो इग्निशन इंजन स्पीड, एडवांस। चलिए तो नॉकिंग की बात किया है, क्या भैया नॉकिंग, तो नॉकिंग ऑफ एसआई इंजन की बात करेंगे। तो नॉकिंग की बात करें तो आपको याद होगा नॉकिंग पढ़ा रखा मैंने, नॉकिंग ऑफ एसआई इंजन पूछा है तो सीआई का निजन निकालेंगे, उसके बाद अपोजिट कर लेंगे। तो चलिए लो स्पीड की बात करेंगे तो सीआई इंजन की नॉकिंग देख लीजिए कितना होता। भाई स्पीड लो हो गया, ये तो एक्सेप्शन था सीआई इंजन में, स्पीड लो हो गया तो नॉकिंग क्या हो जाएगा बच्चों, कम हो जाएगा और ये इंक्रीज कर जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। तो ये इंक्रीज कर जाएगा तो क्या प्रमोट कर रहा है, क्या नॉकिंग विल नॉट प्रमोट, ये प्रमोट कर रहा है, क्या कर रहा है, ये प्रमोट कर रहा है लो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर ऑफ फ्यूल। तो लो सेल्फ है, लो सेल्फ है, ये भी क्या है इसका, तो ये भी क्या है, एक एक्सेप्शन था सीआई इंजन का। तो लो सेल्फ इग्निशन है तो नॉकिंग भी सीआई इंजन में कम होगा, लेकिन इसमें क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। ठीक है, तो अब देखो ये भी प्रमोट कर दिया, ये भी प्रमोट किया, ये भी प्रमोट किया, पर क्वेश्चन में नॉट प्रमोट लिखा है एडवांस इग्निशन टाइमिंग। ठीक है, तो एडवांस इग्निशन टाइमिंग की बात करेंगे, इंक्रीज करेगा तो ये क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, तो ये भी इंक्रीज कर जाएगा, ये भी प्रमोट कर दिया। ठीक है, तो लोअर कंप्रेशन रेशियो, लोअर कंप्रेशन रेशियो बच्चों क्या होगा, जैसे जैसे लोअर होगा तो सीआई में डिक्रीज कर जाएगा और इसमें इंक्रीज। ठीक है, तो देखो कौन सा हो जाएगा, विच वन ऑफ द फॉलोइंग विल नॉट प्रमोट द नॉक इन एसआई इंजन, इसका मतलब प्रमोट नहीं कर रहा है, यानी क्या हो रहा है, कौन सा हो जाएगा भाई, लोअर कंप्रेशन रेशियो यूज करेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर ऑफ फ्यूल। सोचो तो देखते हैं फिर से, चलिए ठीक है, इतने तो होगा नहीं, ये भाई इंजन लो है तो इसका मतलब नॉकिंग भी क्या हो जाएगा, सीआई इंजन में कम हो जाएगा और इसमें इंक्रीज करेगा तो ये प्रमोट कर देगा नॉकिंग। ठीक है, इसमें पूछा कौन नहीं करेगा, लोअर कंप्रेशन रेशियो डिक्रीज करेगा, इंक्रीज कर जाएगा, तो इसमें क्या हो जाएगा, देखिए लोअर कंप्रेशन रेशियो जैसे ही लोअर होगा आपके पास कंप्रेशन रेशियो, ठीक है, इसमें सीआई इंजन में, तो अब ये क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, तो ये क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। किस, तो लोअर कंप्रेशन रेशियो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, ये प्रमोट नहीं कर, बाकी सभी प्रमोट कर रहे हैं लेकिन ये नहीं प्रमोट। आगे बढ़िए, इन 4 स्ट्रोक एसआई इंजन द एग्जॉस्ट वॉल यूजुअली ओपन, एग्जॉस्ट वॉल कहाँ ओपन होता बच्चों। ठीक है, तो एग्जॉस्ट वॉल, ये वॉल टाइमिंग डायग्राम है, इसको और पढ़ाएंगे भी। ठीक है, अगर आता है तो ठीक है, नहीं आता तो हम अगली क्लास में लेंगे तो वहाँ से क्वेश्चन पूछेगा। तो कहाँ पे होता है, 35 से ये 60 डिग्री है आफ्टर बीडीसी। एग्जॉस्ट वॉल बच्चों कहाँ होगा, बिफोर द बीडीसी होता है, कहाँ से, बिफोर द बीडीसी, बीडीसी ये है, नहीं ये बच्चों टीडीसी है और ये क्या है, बीडीसी है। वॉल जब आप देखोगे तो ऐसे बनता है, यहाँ पर ये एग्जॉस्ट वॉल होगा बिफोर टीडीसी या आफ्टर बीडीसी, आफ्टर बीडीसी हो जाएगा तो 35 to 60 क्या हो जाएगा, आफ्टर बीडीसी, यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। द वॉल्व टाइमिंग इज कंट्रोल बाई, वॉल्व टाइमिंग बच्चों, जो वॉल्व टाइमिंग होता है कंट्रोल के साथ कैम शाफ्ट का कंट्रोल होगा, कैम शाफ्ट के लिए, कैम शाफ्ट ही कंट्रोल करता है वॉल्व टाइमिंग, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़िए, नेक्स्ट है फॉर एसआई इंजन कार्बोरेटर द फ्लोट इज यूजली मेड ऑफ, तो जो कार्बोरेटर में जो फ्लोट्स होते हैं वो किसका मेड होता है बच्चों, वो ब्रॉस शीट एंड नायलॉन दोनों का होता है, ब्रॉस शीट एंड नायलॉन दोनों का मिक्सचर होता है उस समय। ठीक है, याद रखना दोनों होगा। नेक्स्ट, द पावर टू वेट रेशियो इन 2 स्ट्रोक इंजन एज कंपेयर टू 4 स्ट्रोक इंजन, तो पावर टू वेट रेशियो किसमें पावर ज्यादा होगा, वेट के हिसाब से पावर 2 स्ट्रोक में ज्यादा होगा। ठीक है, तो 2 स्ट्रोक का ज्यादा पावर हो जाएगा, 2 स्ट्रोक का मोर देन पावर ऑफ 4 स्ट्रोक।
ठीक है, तो 2 स्ट्रोक आएगा तो मोर हो जाएगा, यहाँ से 2 स्ट्रोक में ज़्यादा पावर मिलेगा, पावर टू वेट रेशियो कंपेयर टू 4 स्ट्रोक। स्क्वेंजिंग इज यूजुअली डन टू इंक्रीज थर्मल एफिशिएंसी, पावर आउटपुट एंड फ्यूल कंजप्शन। क्या करता है भाई? भाई स्क्वेंजिंग प्रोसेस का मतलब क्या? थर्मल एफिशिएंसी बढ़ाता है, स्पीड या पावर आउटपुट? पावर आउटपुट, बिल्कुल पावर आउटपुट बढ़ाता है। क्या बढ़ा? पावर आउटपुट। ये पावर आउटपुट बढ़ा देता है। आगे बढ़िए, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखते हैं सीआई इंजन एज कंपेयर टू एसआई इंजन रिक्वायर्ड। सीआई इंजन बच्चों क्या होता है? मैंने बताया था सीआई इंजन कंपेयर टू एसआई इंजन की बात करेंगे तो हाई फ्लाईव्हील की रिक्वायरमेंट इसमें ज़्यादा होती है। ठीक है, तो क्या है? नो फ्लाईव्हील, सेम फ्लाईव्हील, स्मॉलर, बिगर, बिगर फ्लाईव्हील रिक्वायरमेंट होगी सीआई इंजन कंपेयर टू एसआई। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट फॉर नॉकिंग द एसआई इंजन कैन बी रिड्यूस बाई। एसआई इंजन की बात किया है यहाँ, कैसा? एसआई इंजन की नॉकिंग रिड्यूस करना है आपको। क्या करना है? नॉकिंग रिड्यूस का मतलब सीआई इंजन में नॉकिंग इंक्रीज कर रहा होगा तभी तो रिड्यूस होगा। चलिए, सुपर चार्जिंग यूज करूंगा बच्चों, क्या सीआई इंजन में सुपर चार्जिंग करेंगे तो सीआई इंजन में बच्चों क्या यूज होगा? सीआई इंजन में क्या होगा? रिड्यूस हो जाएगा नॉकिंग। बोलो, नॉकिंग सीआई इंजन में रिड्यूस हो जाएगा तो एसआई इंजन में क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा। यहाँ पे एसआई इंजन में इंक्रीज, लेकिन क्वेश्चन पूछा नॉकिंग डिक्रीज कर रहा है तो ये तो नहीं होगा भाई, ये तो इंक्रीज कर देगा सुपर चार्जिंग, ये नहीं होगा। रिटार्डिंग द स्पार्क, स्पार्क को रिटार्ड कर रहे हैं तो आप देखोगे सीआई इंजन की बात कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा? रिटार्डिंग द स्पार्क, स्पार्क को रिटार्ड कर रहे हैं तो यानी कि आप कहेंगे, और क्या है यहाँ पे देखो रिटार्डिंग द स्पार्क है तो आपके पास क्या है? सीआई इंजन में ये डिक्रीज कर रहा हो तो ये इंक्रीज कर जाएगा। चलो, ये रिटार्ड हो रहा है यानी कम हो रहा है, वेरिएबल कम हो रहा है तो सीआई इंजन का नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, उसका डिक्रीज कर जाएगा। बिल्कुल 2 सही हो जाएगा। तो आपके पास देखो 2 ऑप्शन मिलेगा, ए बी। ए तो नहीं है, या डी हो सकता है। चलिए आगे तक, यूजिंग फ्यूल ऑफ लॉन्ग स्ट्रेट चेन, जो लॉन्ग लॉन्ग लंबा ज़्यादा स्ट्रेट चेन हो रहा है, ज़्यादा स्ट्रेट चेन होगा तो ज़्यादा स्ट्रेट चेन होगा तो वेरिएबल इंक्रीज कर रहा है ये, तो नॉकिंग क्या हो जाएगा आपके पास? सीआई का डिक्रीज कर जाएगा। बोलो, नॉकिंग क्या हो जाएगा? सीआई का डिक्रीज कर जाएगा, एसआई का क्या हो जाएगा? इंक्रीज। ठीक है, आगे बढ़िए। इंक्रीजिंग द इंजन स्पीड, इंक्रीजिंग बच्चों इंजन स्पीड कर रहे हैं तो इंजन स्पीड बच्चों इंक्रीज कर रहा है, ये तो एक्सेप्शन था सीआई का। तो अब नॉकिंग क्या हो जाएगा? यहाँ पर सीआई का इंक्रीज करेगा तो एसआई क्या हो जाएगा? डिक्रीज। डिक्रीज क्या हो रहा है? ये कर रहा है। एसआई का बच्चों ये डिक्रीज ये करेगा और एसआई का बच्चों ये डिक्रीज ये करेगा, तो 2 और 4 ऑप्शन मिलेगा, 2 और 4 एंड 2 एंड 4 एंड डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। बहुत एग्जाम पूछा है। विच आर द फॉलोइंग कंसिस्ट फॉर स्पार्क प्लग, स्पार्क प्लग किसमें यूज करते हैं? एसआई इंजन में। किसमें करते हैं? एसआई इंजन में। ठीक है, स्पार्क इग्निशन इंजन नॉकिंग कैन बी रिड्यूस बाई, एसआई इंजन में नॉकिंग कैसे रिड्यूस कर सकते हैं? एक कंप्रेशन रेशियो बढ़ा देंगे, एक कंप्रेशन रेशियो इंक्रीज करेंगे तो नॉकिंग बच्चों किस में? सीआई का तो डिक्रीज कर जाएगा लेकिन एसआई का क्या हो जाएगा? इंक्रीज। स्पार्क इग्निशन इंजन नॉकिंग कैन बी रिड्यूस बाई, बोलो, अगर कंप्रेशन रेशियो बढ़ा देंगे तो नॉकिंग किस में रिड्यूस हो जाएगा? सीआई का रिड्यूस हो जाएगा तो एसआई का इंक्रीज। इंक्रीज द कूलिंग वाटर टेम्परेचर, कूलिंग वाटर टेम्परेचर, वाटर कूलेंट वाटर टेम्परेचर बच्चों क्या हो जाएगा? इंक्रीज करेंगे तो इंक्रीज करेगा, ये रिड्यूस कर देंगे तो यानी कि एसआई की इसमें क्या हो जाएगा? रिड्यूस। ठीक है, ओके। और इंक्रीज द इनलेट टेम्परेचर, इंक्रीज द इनलेट टेम्परेचर, एयर टेम्परेचर बढ़ाएंगे, यू बढ़ाते जाएंगे एयर टेम्परेचर, ये क्या हो जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा, ये इंक्रीज कर जाएगा, इसमें भी एसआई में इंक्रीज कर जाएगा। तो इसमें रिटार्ड करेंगे तो इंक्रीज करेगा। रिटार्डिंग द स्पार्क एडवांस, रिटार्डिंग करेंगे स्पार्क एडवांस, स्पार्क एडवांस की बात करेंगे तो एडवांस स्पार्क में कम कर रहा हूँ तो कम करेंगे तो बच्चों क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा, एसआई में डिक्रीज कर जाएगा। तो ऑप्शन सी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखो ये हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। एसआई में ये क्या हो जाएगा? इसकी देखो सिंपल सा, देखो वेरिएबल है बच्चों, यहाँ से रिटार्ड स्पार्क यानी रिटार्डिंग कम हो रहा है, वेरिएबल कम हो रहा है तो सीआई का नॉकिंग क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा, एसआई क्या हो जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा। बस, तो वेरिएबल क्या होता है? वेरिएबल, वेरिएबल जो होता है बच्चों सीआई में, तो भी वेरिएबल प्रोपोर्शनल टू क्या होता है? नॉकिंग।
और ये प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसका, एसआई का नॉकिंग। वेरिएबल क्या हो रहा है, डिक्रीज कर जा रहा है, नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, क्या हो जाएगा, डिक्रीज। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, रिटार्डिंग द स्पार्क, ये बाकी सब क्या हो जाएगा, इंक्रीज। आगे देखिए, इग्निशन क्वालिटी ऑफ डीजल फ्यूल इज एक्सप्रेस बाई, अगर डीजल फ्यूल का अगर आप इग्निशन क्वालिटी नहीं करता, किस में नंबर करता है, C10 नंबर में, डीजल का C10 नंबर में, ठीक है। या इंजन का मैंने पढ़ाया था कि इसमें कौन सा नंबर, C10। अगर आपसे एसआई इंजन पूछे तो ऑक्टेन नंबर आता है, लेकिन अभी क्या है, C10 नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। इन पेट्रोल इंजन गवर्नर मैनिपुलेटेड, जो गवर्नर होता है मैनिपुलेटेड कैसा करता है बच्चों, थ्रोटल वॉल से होता है, किससे होता है, थ्रोटल वॉल से। गवर्निंग आप जो भी पेट्रोल इंजन में होगा वो थ्रोटल वॉल से होता है। आगे बढ़िए, इंजेक्शन प्रेशर इन द डीजल इंजन इज ऑफ वाटर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना, एसएससी जेईई पूछा हुआ है। कितना है, 100 से लेकर 150, याद रखना है इसको, क्या करना है इसको, याद रखना है, 100 से 150 बार। फ्यूल इंजेक्टर इज यूज इन, कहाँ पे यूज करते हैं बच्चों, फ्यूल इंजेक्टर। कंप्रेशन इंजन बच्चों कहाँ पे यूज करते हैं, सीआई इंजन में। भाई सीआई इंजन में इंजेक्टर यूज करते हैं, क्या करते हैं, इंजेक्टर। और एसआई इंजन में क्या यूज करते हैं, स्पार्क प्लग, क्या करते हैं, स्पार्क प्लग। आपसे पूछेगा एसआई इंजन में स्पार्क प्लग कहाँ यूज करते हैं, एसआई इंजन में। अगर आपसे पूछे अगर इंजेक्टर कहाँ यूज करते हैं, सीआई इंजन में, कंप्रेशन इग्निशन इंजन। आगे बढ़िए, इन एसआई इंजन थ्रोटल वाल्व ऑफ कार्बोरेटर कंट्रोल द क्वांटिटी ऑफ, तो एसआई इंजन में जो थ्रोटल वाल्व होता है और कार्बोरेटर, थ्रोटल वाल्व कार्बोरेटर की बात करेंगे तो क्या कंट्रोल करता है, ये एयर फ्यूल, क्या करता है, एयर फ्यूल मिक्सचर कंट्रोल करता है। याद रखना, कार्बोरेटर क्या करता है, एयर फ्यूल मिक्सचर को मीटर करता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, कार्बोरेटर वगैरह क्या होते हैं, साफ कर लेते हैं कि बराबर एयर फ्यूल मिक्सचर मिलते रहे, जिससे मेरी व्हीकल क्या हो, आराम से स्टार्ट, तुरंत आपको तुरंत स्टार्ट मिल जाए। जैसे आप जिससे भी स्टार्ट करेंगे तुरंत स्टार्ट हो जाएगा। एयर फ्यूल मिक्सचर कराता है क्या, कार्बोरेटर। आगे बढ़िए, फ्यूल इज इंजेक्टेड इन ए 4 स्ट्रोक क्या इंजन, फ्यूल इज इंजेक्टेड इन 4 स्ट्रोक सीआई इंजन। तो कैसे इंजेक्ट करते हैं बच्चों, 4 स्ट्रोक सीआई इंजन की बात कर रहा है तो कैसे इंजेक्ट करते हैं, क्या एट द एंड ऑफ सक्शन स्ट्रोक, एट द एंड ऑफ कंप्रेशन स्ट्रोक, एट द एंड ऑफ एक्सपेंशन स्ट्रोक, एट द एंड ऑफ एग्जॉस्ट। तो आपको यह पता है कि आप 4 स्ट्रोक में करेंगे। पहला स्ट्रोक बच्चों क्या है, जिसमें एयर आता है, सीआई इंजन की बात हो रही है ना, उसमें एयर आएगा। दूसरा स्ट्रोक कंप्रेस होगा, बोलो, जैसे ही कंप्रेस होगा तो आफ्टर कंप्रेसर हो जाएगा, वैसे ही क्या करेंगे, इंजेक्ट करा देंगे फ्यूल को। आफ्टर द कंप्रेशन, आफ्टर द कंप्रेशन इंजेक्ट कराएंगे, उसी में ब्लास्ट होगा, उसके बाद एक्सपेंशन होगा, वो पावर स्ट्रोक कहलाएगा। ठीक है, समझ में आया। तो आफ्टर द क्या हो जाएगा, कंप्रेशन। द मेथड ऑफ गवर्निंग फॉर ए पेट्रोल इंजन, भाई मेथड ऑफ गवर्निंग, जो गवर्निंग होती है पेट्रोल इंजन में कैसा होता है। गवर्निंग की बात करेंगे, 2 तरीके की गवर्निंग होती है बच्चों। गवर्निंग, पहला गवर्निंग होता है बच्चों क्या, क्वालिटी बेस होता है, क्वांटिटी बेस। अगर मैं क्वालिटी बेस करूंगा, क्वालिटी बेस, और एक गवर्निंग होती है क्वांटिटी, ANTITY। गवर्निंग क्वालिटी बेस करूंगा तो क्वालिटी बेस में हम देखेंगे वहां पर ये जो आता है वो होता है सीआई इंजन का। कौन सा आता है, सीआई इंजन का। सीआई इंजन, सीआई इंजन को क्या बोलते हैं, पेट्रोल इंजन, सॉरी डीजल इंजन, क्या बोलते हैं, डीजल इंजन। और क्वांटिटी बेस पे आएगा एसआई इंजन, क्या आएगा, एसआई इंजन। और एसआई इंजन को हम लोग बोलते हैं पेट्रोल इंजन। चलिए यहां से क्या मेजर करना है आपको, सिंपल सा, एसआई इंजन है पे क्वांटिटी बेस पे, क्वांटिटी, तो कैसा हो जाएगा गवर्निंग, गवर्निंग हो जाएगा क्वांटिटी बेस पर, क्या हो जाएगा, क्वांटिटी। ठीक है, तो ये अगर सीआई इंजन पूछता डीजल इंजन तो हो जाएगा क्वालिटी गवर्निंग, याद रखना दोनों। आगे, टाइम इंटरवल बिटवीन इग्निशन इनिशिएटेड एंड एक्चुअल स्टार्ट ऑफ कंबसन, जैसे इग्निशन इनिशिएट किया और स्टार्ट ऑफ कंबसन यहाँ पे बचा हुआ है, स्टार्ट ऑफ कंबसन, इनके बीच का जो होता है उसे बोलेंगे इग्निशन डिले। क्या बोलेंगे, पढ़ाया था, इग्निशन डिले की बात करेंगे। भाई फ्यूल तो इग्नाइट कर दिया लेकिन आपके पास स्टार्ट ऑफ इग्निशन से पहले जितना टाइम लेगा उसे बोलेंगे
इग्निशन डिले, ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। द प्रोसेस ऑफ रिप्लेसमेंट ऑफ कंबशन प्रोडक्ट विथ फ्रेश एयर चार्ज। तो कंबशन जो फ्रेश, आप उसको कंपेयर क्या, सुनो पहले, द प्रोसेस ऑफ रिप्लेसमेंट ऑफ कंबशन प्रोडक्ट विथ फ्रेश एयर चार्ज। इन दिस क्वेश्चन व्हाट आर द आस्किंग फॉर द फ्रेश एयर। तो फ्रेश एयर क्या होता है, फ्रेश एयर कैसे भी कंबशन चैम्बर से क्या कर रहा है, जैसे गैसेस निकल रही हैं और उसमें फ्रेश एयर आ रहा है, तो कंबशन गैसेस निकल रही है, फ्रेश एयर है, ऐसे प्रोसेस बोलेंगे, क्या बोलेंगे, एक्सचेंजिंग। चलिए देखिए एक बार ठीक से देख लेते हैं, क्या है बच्चों, यहीं पर होता है, यहाँ पे इसके होता है, हमारा यहाँ पे करेगा, जैसे ही यहाँ पे कंबशन गैसेस है और ये वाल्व है एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट क्या है, एग्जॉस्ट पोर्ट। अब जैसे ये ऊपर जाएगा तो इसके गैसेस क्या हो जाएंगे, बाहर निकलेंगे, और यहाँ से क्या हो जाएगा, फ्रेश एयर क्या हो जाएगा, इसमें करेगा, तो फ्रेश एयर क्या करेगा, इसमें इंटर कर देगा। जैसे ही आएगा फ्रेश इंटर करेगा, फिर दबाएगा तो फिर कंबशन होगा, फिर जलेगा, फिर बाहर होगा, फिर फ्रेश इंटर करेगा, ऐसे प्रोसेस चलता रहेगा। क्या चलता है, गैप होता है, गैप से पानी यहाँ चला जाता है, सॉरी यहाँ गैप से एयर यहाँ चला जाएगा, यहाँ से फ्रेश एयर इंटर होता है। इस प्रोसेस को बोलेंगे स्क्वेंजिंग, क्या बोलेंगे, स्क्वेंजिंग। आइए क्वेश्चन है, एयर फ्यूल रेशियो इन पेट्रोल इंजन इज कंट्रोल बाई। एयर फ्यूल रेशियो को बच्चों कौन कंट्रोल करता है, आपको बताया था अभी, कौन करता है, ठीक है, गवर्नर करता है कि जेशन करता है, कंट्रोलिंग वाल्व ओपनिंग या कार्बोरेटर। कार्बोरेशन यानी कार्बोरेटर करता है, कार्बोरेटर ही क्या करता है, एयर फ्यूल रेशियो को वही कंट्रोल करता है, कितने रेशियो में आपको चाहिए, रिच चाहिए, लीन चाहिए, ठीक है, तो या बराबर एयर प्रॉपर रेशियो आइडियल चाहिए, तो डिपेंड करता है कि कौन भेजेगा, ये कार्बोरेटर ही भेजेगा। यहाँ से पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ से क्वेश्चन। आगे चलिए, नेक्स्ट है ऑटो इग्नाइट इग्निशन पॉइंट ऑफ गैसोलीन लाइज बिटवीन। जो ऑटो इग्निशन पॉइंट होता है ऑफ गैसोलीन लाइज बिटवीन टेम्परेचर रेंजेज। बच्चों यहाँ से देखो, ऑटो इग्निशन पॉइंट ऑफ द गैसोलीन, तो गैसोलीन क्या करता है, ऑटो इग्नाइट करता है, वो किस टेम्परेचर पर करता है बताओ, टेम्परेचर करता है 240 से करता है 280 डिग्री सेंटीग्रेड। ये करीब करीब कितना होता है, 250 से लेकर के बीच में इतना टेम्परेचर होता है, याद रखना 250 टू कितना हो जाएगा, टू 3300 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में, इतने में ये फ्यूल क्या करता है, ऑटो इग्नाइट कर जाता है। कैसे करता है, ऑटो इग्नाइट, ठीक है, यहाँ तक टेम्परेचर जाता है, फ्यूल ऑटो इग्नाइट कर जाएगा। गैसोलीन की बात हो रही है, गैसोलीन आपके पास पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, इस सब की बात हो रही है, ठीक है। तो ये सब प्रोसेस में क्या हो रहा है, ऑटो इग्निशन टेम्परेचर पूछता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी जाता है इसे सब। विच इज द बेस्ट ऑप्शन टू अवॉइड नॉकिंग एसआई इंजन। कौन सा ऐसा बेस्ट मेथड है जो नॉकिंग एसआई इंजन में करता है, सुपर चार्जिंग, सुपर चार्जिंग करेंगे तो सीआई में जो नॉकिंग हो गया वो डिक्रीज कर जाएगा, एसआई में क्या हो जाएगा, अवॉइड पूछा है, डिक्रीज करना है। डिले पीरियड शुड बी लो, डिले पीरियड शुड बी हाई, स्पार्क शुड बी एडवांस। डिले पीरियड की बात करेंगे तो डिले पीरियड बच्चों के आगे मैं बोलूँगा, एसआई इंजन की बात करो, डिले पीरियड की बात करेंगे, ये पीरियड ये पर्सनली तो पढ़ाया था स्टार्टिंग में, जैसे जैसे क्या है ये इंक्रीज करते जाएंगे, बोलो ये क्या हो जाएगा, डिक्रीज। विच वेस्ट ऑफ द ऑप्शन अवॉइड नॉकिंग, डिले पीरियड आपको बढ़ा दो, क्या हो जाएगा, जाएगा, डिले पीरियड शुड हाई, क्या होना चाहिए, हाई। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। द इसेंशियल फंक्शन ऑफ कार्बोरेटर इन ए स्पार्क इंजन इग्निशन इंजन इज टू। इसका क्या इसेंशियल फंक्शन है कार्बोरेटर, कार्बोरेटर का इसेंशियल फंक्शन क्या है, फर्स्ट मीटर द फ्यूल इनटू एयर स्ट्रीम इनटू अमाउंट डिटेक्टेड बाय द लोड एंड स्पीड, bringing about the mixture of air and fuel to get a homogeneous mixture, vaporize the fuel, distributed fuel uniformly to all cylinder in multi-cylinder engine and also vaporize it। तो चलिए बात करेंगे बच्चों, क्या है ये, प्रॉपर एयर फ्यूल मिक्सचर को मेंटेन करता है, होमोजीनियस मिक्सचर मेंटेन करता है, कौन, कार्बोरेटर। ब्रिंग अबाउट मिक्सिंग ऑफ एयर फ्यूल, एयर और फ्यूल को मिक्स करता है, क्या करता है ये एयर और फ्यूल को मिक्स करेगा और होमोजीनियस मिक्सचर तैयार करेगा। नहीं कि ऐसा नहीं कि हेट्रोजीनियस, हेट्रोजीनियस या इंजन में होता है, होमोजीनियस आपके पास क्या यूज करेगा,
ये ऑप्शन देख रहे हो यहाँ से करेक्ट ऑप्शन मिलेगा कार्बोरेटर रिलेटेड। ठीक है, कार्बोरेटर का काम क्या है बच्चों? एयर और फ्यूल रेशियो को मिक्स करना, एयर और फ्यूल रेशियो को मिक्स करना। द मेन पर्पज ऑफ द कार्बोरेटर इज मिक्सिंग द एयर फ्यूल रेशियो टू मेंटेन द प्रॉपर होमोजेनियस मिक्सचर एंड प्रोवाइडेड टू द इंजन। ठीक है, ये हो जाएगा कार्बोरेटर। Which devices is used in SI engine to develop high voltage for spark? कौन सा ऐसा डिवाइस है SI इंजन में जो डेवलप करता है हाई वोल्टेज फॉर स्पार्क? तो हाई वोल्टेज स्पार्क जनरेट करने के लिए बच्चों स्पार्क प्लग होता है। क्या होता है? स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग वैसे बहुत ही हाई वोल्टेज, करीब करीब ये 25,000 वोल्टेज तक डेवलप करता है, बहुत ही ज़्यादा। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत आते हैं बच्चे। यहाँ नॉकिंग टेक प्लेस इन CI इंजन at the start of combustion, at the end of combustion, during the combustion and during the delay period। तो बच्चों मैंने पढ़ाया था कि दो तरीके के सिस्टम है SI और इंजन में नॉकिंग होती थी। SI में आफ्टर द कंबसन होता था और CI में बिफोर द कंबसन, स्टार्ट द कंबसन। बिफोर द स्टार्ट कंबसन होने से पहले ही नॉकिंग स्टार्ट हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि अनवंट मिक्सचर ऑफ गैसेस क्या होता है, पहले से डिपॉजिट होने लगता है। ठीक है, तो वहां से प्रेशर जनरेट होता है। तो यहाँ से हो जाएगा पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, एट द स्टार्ट ऑफ कंबसन नॉकिंग टेक प्लेस इन CI इंजन। ठीक है, अगर आपसे पूछता SI इंजन में तो करते एट द एंड ऑफ कंबसन नॉकिंग टेक प्लेस इन SI इंजन। ये CI इंजन के लिए बच्चों है और ये क्या है? SI इंजन। क्वेश्चन में CI पूछा है, ये ऑप्शन हो जाएगा। SI पूछता तो एट द एंड ऑफ कंबसन। इन कार्बोरेटर द मीटर रॉड इकोनोमाइजर इज यूज्ड टू सप्लाई एयर फ्यूल मिक्सचर ड्यूरिंग। तो इन कार्बोरेटर की बात कर रहे हैं तो मीटर रॉड, उसमें एक मीटर रॉड होता है, मीटर रॉड होता है इकोनोमाइजर, यूज टू सप्लाई एयर फ्यूल मिक्सचर ड्यूरिंग कोल्ड स्टार्टिंग, एक्सेलरेशन, आइडलिंग एंड पावर इनरिचमेंट। याद रखना, मीटर रॉड होता है वो पावर इनरिचमेंट क्या करता है, यूज करता है। तो पावर इनरिचमेंट्स क्या करता है? जो सप्लाई करता है एयर फ्यूल मिक्सचर ड्यूरिंग द पावर इनरिचमेंट है। यहाँ से ये ऑप्शन याद रखना। नेक्स्ट, द वोल्टेज डेवलप टू स्ट्राइक, द वोल्टेज डेवलप टू स्ट्राइक स्पार्क प्लग इन द रेंज ऑफ। तो आपसे पूछा है वोल्टेज जो स्पार्क प्लग होता है, जैसे मैं कहूँ बच्चों यहाँ पर देखो क्या स्पार्क प्लग है, स्पार्क प्लग है और ये स्पार्क प्लग इंजन। अब ये स्पार्क करेगा तो इसमें वोल्टेज जनरेट होगा। मैंने बोला था बच्चों कितना 1000 से लेके होता है 1000, 2000 भी नहीं है, 20,000 ये वोल्ट से लेके कितना होता है ये 25,000, 25,000 वोल्ट हाई वोल्टेज स्पार्क प्लग पूछता है कभी क्वेश्चन है। भी मैंने लास्ट क्वेश्चन करवाया था कि विच वन ऑफ द मूवमेंट विच यूज टू डेवलप हाई वोल्टेज इन द इंजन। हाई वोल्टेज स्पार्क प्लग से कितना। ठीक है, वो बहुत बड़ा क्वेश्चन आए हुए हैं, इंपॉर्टेंट है और इसके चांसेस बहुत आने के लिए। चलिए आगे बढ़े। By advancing the spark timing, the SI engine, the tendency of knock. By advancing the spark timing, the SI engine, the tendency of knocking. क्या होगा? एक बोला है कि एडवांसिंग द स्पार्क टाइमिंग, स्पार्क टाइमिंग को क्या है मैंने इंक्रीज कर दिया गया तो नॉकिंग क्या होगा? कोई बात नहीं, हमें पता है कि बच्चों क्या होता है, सिंपल वेरिएबल होते हैं, वेरिएबल प्रोपोर्शनल होता है बच्चों नॉकिंग ऑफ। ये हो जाएगा CI इंजन, ये CI डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके को छोड़। वेरिएबल क्या है? एडवांसिंग ऑफ स्पार्क टाइमिंग, क्या ये बढ़ रहा है क्या? तो स्पार्क टाइमिंग इंक्रीज कर रहा है तो CI की बात करेंगे तो नॉकिंग डिक्रीज कर रहा है। पर क्वेश्चन SI का पूछा है, क्या हो जाएगा? वेरिएबल प्रोपोर्शनल ये है इसके है तो ये प्रोपोर्शनल है SI नॉकिंग SI इंजन, तो वेरिएबल इसके लिए SI इंजन यानी क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा। ठीक है, याद रखना।
समझ में आया? अरे नहीं समझ, एक बार फॉर्मूला लिख लो इसको अच्छे से, ठीक है। तो वेरिएबल की बात करें यहाँ पर, वेरिएबल्स पैरामीटर्स होंगे, वेरिएबल्स या पैरामीटर, क्या होंगे? पैरामीटर। और ये जो प्रोपोर्शनल होता है, नॉकिंग बच्चों क्या होता है यहाँ पर? नॉकिंग सीआई इंजन का है, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनली कर दो, क्या हो जाएगा? नॉकिंग एसआई, ठीक है, एसआई। वेरिएबल इंक्रीज करेगा तो एसआई इंजन का भी नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, लेकिन सीआई इंजन का नॉकिंग डिक्रीज कर जाएगा। चलो ये सिंपल सा फॉर्मूला लिखवा दिया हूँ, अब इससे पूरा कॉन्सेप्ट, अब कोई डाउट नहीं आएगा, ठीक है, कोई डाउट नहीं। एक्सेप्शन बताया था, कौन कौन सा 4 एक्सेप्शन था, उसको छोड़कर बाकी सभी चीज से हो जाएंगे। इन ए पेट्रोल इंजन स्पार्क प्लग गैप इज ऑर्डर टू। तो स्पार्क प्लग गैप जो होता है कितना होता है? स्पार्क प्लग होता है, गैप होता है, स्पार्क प्लग यहाँ से कितना गैप प्रोवाइड करेगा सिलेंडर। ये गैप जो होता है, ये गैप होता है, कितना होता है? ये होता है 0.6 एम होता है, 0.6 एम पॉइंट गैप होता है स्पार्क जनरेटर। भाई गैप होगा तभी स्पार्क होगा, स्पार्क के लिए क्या गैप चाहिए? गैप चाहिए, तो इसके लिए क्या हो जाएगा? 0.6 के आसपास गैप है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा बी, ऑप्शन हो जाएगा। चलिए, ड्यूरेशन बिटवीन द टाइम ऑफ इंजेक्शन एंड टाइम ऑफ इग्निशन इज डीजल इंजन इज कॉल्ड। ड्यूरेशन ऑफ क्या है आपके पास? टाइम ऑफ इंजेक्शन एंड टाइम ऑफ इग्निशन, डीजल इंजन है, डिले पीरियड है, क्या हो जाएगा इसे? ठीक है, तो टाइम ऑफ इंजेक्शन ऑफ जो आपके पास फ्यूल है, और टाइम ऑफ इग्निशन से होने से पहले जो गैप होता है, डिले होता है, उसे बोलेंगे डिले पीरियड। द फंक्शन ऑफ फ्यूल इंजेक्टर इज टू, फंक्शन ऑफ फ्यूल जो होता है इंजेक्टर, पंप द फ्यूल एट हाई प्रेशर, मिक्स डीजल विथ एयर, एटमॉइज विथ नाइट द फ्यूल। ठीक है, फंक्शन ऑफ फ्यूल इंजेक्टर, फ्यूल इंजेक्टर बच्चों कहाँ यूज करते हैं? क्या इंजन में? डीजल इंजन में करते हैं। क्यों करते हैं? पंप द फ्यूल एट हाई प्रेशर, मिक्स डीजल, एटमॉइज द फ्यूल। ये एटमॉइज फ्यूल करता है, कैसा करता है? एटमॉइज, एटमॉइज मतलब फुहारे टाइप में, फुहारा एकदम स्पार्क, यानी कि बिल्कुल सा फुहारे टाइप में क्या करेगा? फ्यूल को छोड़ेगा इंजेक्टर, ठीक है, एटमॉइज फॉर्म में जोड़ेगा। एटमॉइज मतलब छोटे पार्टिकल के फॉर्म में, ये होता है इंजेक्टर। क्या ये इंजेक्टर, ये क्या इंजन में यूज करेंगे? ये ऐसे एटमॉइज का फॉर्म देगा। यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, ये ध्यान रखना, एटमॉइज का फॉर्म में ये छोड़ता है। सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर ऑफ पेट्रोल इंजन ऑफ ऑर्डर ऑफ, तो सेल्फ इग्निशन कितना होता है? मोर देन 500। सेल्फ इग्निशन कितना होता है? 500 डिग्री से ऊपर जाएंगे तो आपके पास जो भी आपके पास पेट्रोल होगा वो सेल्फ इग्नाइट कर जाएगा, मतलब उसको जलाने के लिए कोई स्पार्क प्लग जरूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप क्या करेगा? हाँ, वो कर जाएगा, जल जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा मोर देन 500। ठीक है, आगे चल रहे हैं, ये हो गया, ये हो गया, ये रहते हैं। पिस्टन इन आईसी इंजन यूजुअली मेड ऑफ, पिस्टन किसका बना होता है बच्चों? एल्युमिनियम एलॉय, पढ़ाया था स्टार्टिंग में एकदम, एल्युमिनियम एलॉय का बना होता है पिस्टन। ठीक है, आगे आ जाओ। पिस्टन रिंग आर जनरली मेड ऑफ फॉलोइंग, पिस्टन रिंग किसका बना होता है? बिल्कुल कास्ट आयरन, किसका होता है? कास्ट आयरन। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनाया था, यहाँ से पूछ लिया जाता है। और पूछे नॉकिंग टेंडेंसी इन सीआई इंजन इंक्रीज विथ, तो नॉकिंग टेंडेंसी इन सीआई इंजन इंक्रीज विथ डिक्रीज कंप्रेशन रेशियो, तो आपको मैंने बताया था वेरिएबल, वेरिएबल प्रोपोर्शनल नॉकिंग बचा जाएगा किसमें? सीआई नॉकिंग प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा? एसआई नॉकिंग। सीआई का पूछा है, ये तो भी छोड़ दो, ये वेरिएबल बताओ क्या है? ये डिक्रीज कर जाएगा कंप्रेशन रेशियो, तो क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा। ठीक है, तो पहले ही ऑप्शन मिल जाएगा आपको, डिक्रीज इन कंप्रेशन रेशियो। कंप्रेशन रेशियो डीजल इंजन में क्या हो जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा, तो नॉकिंग इसमें इंक्रीज कर जाएगा, तो ऑप्शन नहीं पता, इंक्रीजिंग नॉकिंग टेंडेंसी, तो ऑप्शन ए शुड बी करेक्ट। नेक्स्ट, नॉकिंग टेंडेंसी इन एसआई इंजन रिड्यूसेस विथ इंक्रीजिंग, तो एसआई इंजन की पास बोला है, तो वेरिएबल आपको पता है, वेरिएबल प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा? वेरिएबल प्रोपोर्शनल हो जाएगा एसआई नॉकिंग के। ठीक है, तो सुपर चार्जिंग की बात करेंगे, सुपर चार्जिंग इंक्रीज करेंगे, सुपर चार्जिंग होता है तो क्या हो जाएगा?
तो ये भी क्या हो जाएगा, नॉकिंग टेंडेंसी ऐसा इंजन रिड्यूस विथ इंक्रीजिंग, ये भी इंक्रीज करेंगे सुपर चार्जिंग, ये क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, ये तो नहीं होगा। वॉल टेम्परेचर इंक्रीज कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर दिया तो ये भी इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। कंप्रेशन रेशियो इंक्रीज कर गया तो क्या हो जाएगा, नॉकिंग, नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा। बोलो, आइए, अगर मैं बोलूँ बच्चों क्या है, इंजन स्पीड, इंजन स्पीड को इंक्रीज कर गया, ये एक्सेप्शन है सीआई इंजन का, इंजन इंक्रीज कर गया तो सीआई इंजन का नॉकिंग क्या हो जाएगा, इंजन स्पीड क्या हो गया, सीआई इंजन का नॉकिंग क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, एसआई क्या हो जाएगा, कौन सा है ऑप्शन है, नॉकिंग रिड्यूस, क्या ऑप्शन इंपॉर्टेंट है एकदम, बहुत इंपॉर्टेंट, ये ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन ऑफ द डे, detonation in spark engine SI engine is due to early auto ignition of the charge near the spark plug, near exhaust valve, near valve। कुछ है डेटोनेशन मतलब नॉकिंग, इसका मतलब बच्चों नॉकिंग होता है। अगर नॉकिंग हो रहा है स्पार्क इग्निशन इंजन में ड्यू टू अर्ली ऑटो इग्निशन ऑफ चार्ज, कहाँ पे ऑटो इग्निट कर जाता है, क्या नियर द स्पार्क प्लग, नियर द एग्जॉस्ट वाल्व, नियर द सक्शन वाल्व, नियर द कंबशन होता है, बिल्कुल नियर द कंबशन वाल्व। देखिए यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हो गया, ठीक है। और ये तो यहाँ पे एग्जॉस्ट वाल्व है, यहाँ पे क्या है, इनपुट वाल्व है, यहाँ स्पार्क प्लग है। यहाँ तो बच्चों क्या होता है, फ्यूल बर्न होता है, फ्यूल बर्न होकर यहाँ से आता है। लेकिन यहाँ पे जो आपके पास सिलेंडर वॉल देख रहे हैं, यहाँ पर सिलेंडर वॉल देख रहे हैं, यहाँ पर ऑटो इग्नाइट फ्यूल होगा और यू जाएगा और इसे टकराएगा, दोनों प्रेशर आपस में टकराएंगे और यू धूम धड़ाका होगा, जिससे वाइब्रेट कर जाएगा और साउंड प्रोड्यूस होगा, नॉकिंग बोलते थे, क्या बोलते थे, नियर द कंबशन ऑफ सिलेंडर वॉल। तो ये रहा बच्चों क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है। फ्यूल हो गया, अब इससे रिलेटेड आगे जो क्वेश्चन है, एक आध दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे मैं बोलूँगा पोल्यूशन वगैरह से रिलेटेड कैसे करते हैं, एग्जॉस्ट वाल्व को कैसे कंट्रोल करते हैं, ये सब, बाकी और सब चीज़ें आएंगी, जैसे कहेंगे उसमें और सेट वगैरह हैं। उसके बाद फ्यूल कैरेक्टरिस्टिक है, कब लीन मिक्सचर होता है, कब रिच मिक्सचर होता है, कब स्टॉक्यूमेट्री मिक्सचर बोलते हैं, ठीक है। फायरिंग ऑर्डर क्या होता है और क्या है इसमें, तो इन सब चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो ये आपके लिए लगभग कंप्लीट हो जाएगा, ऐसा इंजन आप 2-3 क्लासेस और हो जाएंगे, इससे कंप्लीट हो जाएंगे। तो थैंक यू सो मच, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और खुश रहे, जरूर से जरूर शेयर करें। तो ये रही बेस्ट बेस्ट बच्चों क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आएंगे, आप क्वेश्चन करिए, प्रैक्टिस करिए, क्वेश्चन जितना लगा सके उतना करिए, क्वेश्चन वैरायटी ऑफ क्वेश्चन बहुत है। थैंक यू सो मच।